नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल नॉलेज हंट में आपका। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल नॉलेज हंट को सब्सक्राइब कीजिए और पाए लेटेस्ट अपडेट। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं ICMR UDC के टाइपिंग टेस्ट के बारे में। सबको पता है एग्जाम 25 अगस्त और 26 अगस्त को हुआ था और एक एग्जाम जो एक सैंपल था उसका 9 सितंबर को हुआ है। तो हम आपको आज बताएंगे कि इसके टाइपिंग टेस्ट में कितनी स्पीड चाहिएगी, क्या एक्यूरेसी रहेगी, कितने परसेंट रहेगी, किसको एरर काउंट किया जाएगा और कितने टाइम के लिए कितने टाइम के लिए टाइपिंग टेस्ट होगा। तो आइए चलते हैं हमारे वीडियो के ऊपर। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये ICMR के ब्रांच का टाइपिंग टेस्ट का फॉर्मेट है। तो यही फॉर्मेट हमारा UDC का रहेगा। तो हम स्टार्ट करते हैं। इन्होंने पहला पॉइंट दे रखा है कि ये कंप्यूटर के ऊपर होगा। फर्स्ट वन कंप्यूटर पे होगा और MS वर्ड के अंदर होगा। टाइपिंग टेस्ट होगा वो हमारा MS वर्ड में होगा और कंप्यूटर पे होगा। और हिंदी या इंग्लिश में होगा, जो आपने सेलेक्ट कर रखा है उस हिसाब से हिंदी या इंग्लिश में होगा। और टाइपिंग टेस्ट की ड्यूरेशन 5 मिनट की रहेगी। तो थर्ड पॉइंट है यहाँ पे। फिफ्थ पॉइंट है जो इसमें दे रखा है कि इंग्लिश के लिए आपको 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड चाहिएगी, हिंदी के लिए 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड चाहिए। या आप कह सकते हैं कि इंग्लिश के लिए हमें 10,500 की डिप्रेशन पर होवर चाहिए और हिंदी के लिए 9,000 की डिप्रेशन पर होवर चाहिए। ठीक है। अब ये मिस्टेक, नेचर ऑफ मिस्टेक क्या होगी इसमें? नेचर ऑफ मिस्टेक दो टाइप के होते हैं, फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक। अब फुल मिस्टेक में क्या काउंट होगा और हाफ मिस्टेक में क्या काउंट होगा? तो फुल मिस्टेक में काउंट होगा अगर आपने कोई वर्ड नहीं दिया है, तो फर्स्ट वन की आपने कोई वर्ड नहीं लिखा जो उसमें था टाइपिंग टेस्ट में, वो आपने ओमिट कर दिया या उसको लिखा नहीं। या सेकंड वन आपने कोई नया वर्ड ऐड कर दिया जो उस पैराग्राफ में नहीं था। और अब आते हैं हाफ मिस्टेक। हाफ मिस्टेक में कौन सी काउंट होंगी? हाफ मिस्टेक में एक तो स्पेस, अपनी दो वर्ड हैं उनके बीच में स्पेस नहीं दिया तो आपकी हाफ मिस्टेक हो जाएगी। और एक हाफ मिस्टेक हो जाएगी अगर आपने रिपीट किया है वर्ड, उसको एक अल्फाबेट को रिपीट किया है उसी अल्फाबेट को, तो वो सेकंड हाफ मिस्टेक हो जाएगी। और 5 मिनट होंगी टाइपिंग टेस्ट के लिए आपको, ये तो हमने पहले बता दिया था। और जैसे जैसे आपकी टाइपिंग होगी आप उसको प्रिंट का ऑप्शन देकर आप बाहर निकाल लीजिए, फिर आपको पेपर चेक होके आ जाएगा और आपको बता देंगे। उसके बाद रिजल्ट आएगा, उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि आपका टाइपिंग टेस्ट हो गया या नहीं हो गया। तो अगर ये मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को नॉलेज हंट को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, हैव ए नाइस डे।